First, I'm very nervous because I'm meeting media after very long, and hopefully they all accept me back and Bollywood accepts me back, because I left clearly for a very, it was a conscious decision to leave Bollywood. I was really young, I needed to complete my studies. So I'm back here, and if everyone allows me, I'm here to stay. Oh, that's perfect. Back with the bang. Perfect. Well said. Perfectly well said. And I assume that you, our producers and our director is Gujarati, and you were in that Gujarati environment. So what did you learn in Gujarati? I don't know Gujarati, but I love the food, so that's fair. I love the food, and I can eat as much, and I'm very glad I don't have Gujarati neighbors, because then I wouldn't be able to remain slim. Okay. So it sounds nice. गाने जो चल रहे जो अभी जो प्ले हुए बहुत अच्छा लग रहा है. प्रोमो भी अच्छा लग रहा है. उनको हमारी तरफ से उनको बेस्ट विशेस पूरी एंटायर टीम क्रू एक्टर्स सभी को. स्नेह उल्लाल के बारे क्या कहना चाहेंगे? उन्होंने लकी ऐसी फिल्म की सलमान खान जैसे बिग बड़े स्टार के साथ, वो अदाकार के तौर पर कैसी है, क्या कहना चाहेंगे उनके बारे में? अभी फिल्म देखेंगे तो पता चलेगा. अभी फिलहाल सब बहुत अच्छे लग रहे हैं स्क्रीन पे. वैसे शी इज़ ए वेरी गुड एक्ट्रेस, और हम लोग ने उनका काम भी देखा है, बहुत अच्छा है स्नेहा का. एंड लड़का भी बहुत अच्छा लग रहा है हमको निशान. आप दोनों फिल्म बिजनेस में इतने सालों से हैं सर, इस तरह की फिल्म का क्या मार्केट आप समझते हैं, मतलब जो होती है? फिल्म कंटेंट ड्रिवन होगी तो फिल्म डेफिनेटली चलेगी. आइदर फिल्म इज बैड और गुड, अच्छी फिल्म है तो डेफिनेटली चलती है. आपके खुद क्या प्रोजेक्ट्स हैं, कौन से प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं आपके सर? जब हमारा प्रमोशन शुरू होगा उस वक्त हम हमारे प्रोजेक्ट के बारे में सब कुछ बताएंगे. फिर कुछ बता दीजिए कौन से प्रोजेक्ट. फिलहाल जसू भाई को विश करने आए हैं, बेजुबान इश्क की टीम को, और हमारा जो है वो हम लोग जब फिल्म हमारी रिलीज पाएंगे तो बात करेंगे. सर एक आईडी चेक, आनंदम टीवी है. When I went for the meeting, I met Mr. Kangani. I was first given a narration, and then I was made to listen to the songs. Right after listening to the songs, I understood what this film is about, and I said yes to it. I just had one narration, and I heard the songs. I did not even feel like reading the script because I understood कि ऐसे गाने अगर फिल्म में हैं तो वो फिल्म बहुत खूबसूरत और बहुत बहुत ज़्यादा इमोशनल बनने वाली है. एंड आई जस्ट वॉन्टेड टू बी पार्ट ऑफ. So you transition from television to, you know, films. Yes. So how challenging the transition is, sir? So the transition has not been easy. It's always difficult to make your space in a new industry. Bollywood as an industry is very tough to get into. I quit television. It was a conscious decision. I wanted to make my little place in Bollywood, and it's been a 4-year long journey because I quit in 2011. I never went back to television after that, and finally I'm getting a chance. I'm being launched in this film, and this year itself I have 4 more film releases after this, and I really hope the audience loves my work and gives me a little bit of place in their heart. Is there any mentor of yours in Bollywood as such, or did you take decision by yourself? See, like I said, I believe that the only 3 things that are important in somebody's life to make it big is hard work, talent and luck. It's only the combination of these 3 things that give you the position that you want to achieve. You minus any one and you'll realize that it's not a long run industry. You have to have 3. You have to have hard work, talent and luck at the same time. You have to be at the right place at the right time. Thank you. Thank you so much. Yes. ठीक लग रहा हूँ मैं. चलिए निशान, टीवी से बॉलीवुड और एकदम लीड में आ रहे हैं, कैसा क्या? देखिए, इट्स अ लॉन्ग जर्नी, काफ़ी लंबी जर्नी थी ये. 2011 में मैंने राम मिलाई जोड़ी जी टीवी का क्विट किया था, क्योंकि मैं चाहता था कि मैं कुछ नया करूँ, बड़े पर्दे पे काम करूँ, ताकि ऑडियंस मेरे परफॉर्मेंस को बड़े पर्दे पे देखे. 4 साल लगे लेकिन सपना फाइनली पूरा हुआ. एंड आज ये जो फिल्म रिलीज़ हो रही है बेजुबा इश्क, It's a dream launch for somebody like me. So अपने किसी टीवी फ्रेंड्स को कॉल की बताया कि मेरी आज फिल्म का फर्स्ट डे लॉन्च हो रहा है? सबको मैंने तो ट्विटर, फेसबुक हर जगह पे डाल दिया कि आज मेरी फिल्म का ट्रेलर लॉन्च हो रहा है. एंड बहुत जल्दी मैं एक पार्टी भी रख रहा हूँ, वेयर आई एम गोना इनवाइट ऑल माय टीवी फ्रेंड्स, जितने भी मेरे दोस्त थे जो मेरी जर्नी का पार्ट हैं, वो सब आएंगे और मेरे साथ सेलिब्रेट करेंगे बेजुबा इश्क को. थैंक यू. सर आपकी बेजुबा इश्क.
बेजुबानिश बोलती हुई मूवी है। बेजुबानिश हर फ्रेम में कुछ ना कुछ कहे जाती है, हर रिएक्शन में कुछ ना कुछ कहेगी। बहुत मधुर लव स्टोरी है, बहुत डिसेंट लव स्टोरी है, साफ सुथरी है और इनोसेंट डिफरेंट कहानी है। और मेरा विश्वास है, 22 साल का अनुभव है कि ये कहानी और मधुर म्यूजिक बहुत लोगों को पसंद आएगा और डेफिनेटली ये कहानी लोग एक्सेप्ट करेंगे। आपने किस तरह से स्टार कास्ट को चूज किया? वैसे बेजुबा इश्क में स्टार कास्ट एकदम न्यू लेके मैं बनाना चाहता था, लेकिन कहीं कोई कोई मित्रों ने बोला कि भाई नहीं, यहाँ बॉलीवुड में थोड़ा नॉन फेस होना ज़रूरी है, ये है वो है। तो फिर काफ़ी ऑडिशन लेने के बाद मुग्धा जी और स्नेहा जी बेजुबा इसके कैरेक्टर में बिल्कुल फिट थी, तो उन्होंने कास्ट किया। और निशांत को पहली बार देखने के बाद ही मैंने सोच लिया था कि मेरी मूवी का स्वागत यही लड़का बन सकता है। गुजराती फिल्म के आप यशराज कहे जाते हैं, तो वहाँ का कुछ फ्लेवर इस फिल्म में आपको दिखाई? डेफिनेटली दिखेगा, लेकिन कंप्लीट बॉलीवुड में आ गया हूँ तो थोड़ा गुजराती टच मैंने जानबूझ के ही रखा है। और गुजराती लोगों का जो आज तक का प्रेम है, जो यहाँ तक मुझे पहुँचाया है, वो सब मेरे गुजराती दर्शक है और उनका विश्वास मैंने तोड़ा नहीं है और उसको भी बहुत अच्छा लगेगा। अपना कलर रखते हुए भी एक कंप्लीट बॉलीवुड मूवी आपको दिखेगी। थैंक यू सर। थैंक यू। फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाट वाज द रीजन टू बी पार्ट ऑफ दिस फिल्म मैसेज? अ वेरी मेजर ऑनेस्ट दिल से रीज़न इज मुझे हमेशा फिल्म में रोना था कि ऑडियंस को बस रुलाना है। पता नहीं क्यों है, बहुत ही अजीब है, डोंट आस्क मी व्हाई, बट ये फिल्म में सेकेंड हाफ में मैं बहुत रो रही हूँ, जो मुझे बहुत मज़ा आया रोने के टाइम पे। सो वन ऑफ द मेन रीज़न इज इट्स अ वेरी आई लाइक डीप डार्क इंटेंस मूवीज एंड दिस इज़ वन ऑफ देम। कि बहुत ही डेप्थ है ये फिल्म में और दैट्स वन ऑफ द मेन रीजंस व्हाई आई लाइक दिस मूवी। यू आर वेरी लकी टू वर्क विद वन ऑफ द बिगेस्ट सुपरस्टार, यू नो, सलमान खान इन योर मूवी। सो इस फिल्म में एक नए कलाकार के साथ काम करना कितना चैलेंजिंग था? क्या अभी कुछ थॉट प्रोसेस दिया कि मैं करूँ ना करूँ? एक्चुअली जब मैं बॉलीवुड में फिल्म्स व्हेन आई डिसाइडेड कि अभी मैं बॉलीवुड में वापस आऊँगी, तो बेजुबान इश्क वॉज द फर्स्ट ऑन द लिस्ट। की द डायरेक्टर अप्रोच मी एंड आई डोंट नो, समथिंग अबाउट लव एंड पेन कनेक्ट्स टू मी एंड देर इज अ लॉट ऑफ पेन इन दिस मूवी थ्रू लव। सो दैट्स वन ऑफ द मोस्ट कनेक्टिंग पार्ट्स दैट आई व्हाई आई डिड दिस मूवी। बेजुबान क्यों? क्योंकि इस फिल्म में दो लोगों के बीच में प्यार होता है और एक बहुत ही बड़ी रीज़न की वजह से वो एक दूसरे को नहीं कह पाते और लव के बारे में कुछ कर नहीं पाते अनटिल द वेरी एंड। वो लोग चुप ही बैठते हैं अपने अबाउट देयर लव। सो दैट्स वाई बेजुबान। एंड मेरे हिसाब से इश्क कभी बेजुबान नहीं होना चाहिए। मेरे हिसाब से चिल्ला के आप बोलो कि अगर आप किसी से प्यार करते हो तो स्क्रीम इट आउट अलाउड। बट यस, दिस इज़ आई थिंक ये जो फिल्म है सबको कनेक्ट होने वाला है, बिकॉज हर किसी का दिल कभी ना कभी टूटा है। तो दिस इज़ अबाउट दैट। किसी से इंस्पायर्ड है या कभी अपनी ज़िंदगी ये बात? नहीं, मेरे ज़िंदगी में ऐसा बेजुबान इश्क नहीं हुआ है और गॉड फॉरबिड होना भी नहीं चाहिए। माई लव स्टोरीज हैज़ ऑलवेज बीन वेरी हैप्पी और आई होप कि आगे भी लव स्टोरीज मेरे पॉजिटिव ही रहे। नो, आई हैड टू कम्प्लीट माई स्टडीज एंड मुग्धा इज अ सुपर कूल चिक एंड आई वॉज वेरी हैप्पी कि वी गॉट अलॉन्ग वेरी वेरी वेल। आई थिंक निशांत और हीरोइंस के बीच में उससे ज़्यादा इट वॉज मुग्धा एंड मी दैट गॉट अलॉन्ग। सो आई एम बिग फैन ऑफ हर, शी इज़ अ वेरी स्वीट गर्ल, बहुत ही बिंदास लड़की है और मुझे बिंदास लड़कियाँ बहुत पसंद है। Talking about your future projects besides Bejubani.
Let it be about Bezubanish today, but there are three more Hindi films that I'm very, very excited about. And hopefully, abhi aayi hu wapas Bollywood mein, toh I'll stay.